जैसे गधे के खुर हमेशा बढ़ते रहते हैं, वैसे ही तोते की चोंच भी बढ़ती रहती है। और अगर गधे के खुर सही टाइम पर नहीं काटे गए तो ये बेचारे चल भी नहीं पाते। लेकिन वहीं तोते की बढ़ी हुई चोंच नहीं काटी गई तो ये मर भी सकते हैं, क्योंकि जब तोते की चोंच ज्यादा बढ़ जाती है तो ये अपने डेली के टास्क जैसे खाना और पीना नहीं कर पाते। अब आपके दिमाग में एक सवाल आया होगा कि जो तोते पालतू होते हैं उनकी चोंच तो उनके मालिक काट देते होंगे, लेकिन जो तोते जंगल में रहते हैं उनकी चोंच कौन काटता होगा? दरअसल तोते की चोंच केराटिन से बनी होती है। ये वही मटेरियल है जिससे हमारे नेल्स भी बने होते हैं। और जंगली तोते जब हार्ड खाना खाते हैं तो उनकी बढ़ी हुई चोंच धीरे धीरे टूटने लगती है और कई बार जंगली तोते अपनी चोंच को पेड़ों पे घिस घिस कर भी छोटा कर लेते हैं।